मिस्टर हीरालाल जी प्लीज पिक अप द कॉल। हीरालाल जी आपका फ़ोन बज रहा है, कब से फ़ोन बज रहा है हीरालाल जी? थोड़ी सी टाइम निकालकर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। हीरालाल जी प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज फ़ोन को रिसीव करें हीरालाल जी, प्लीज फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है हीरालाल जी, प्लीज बहुत ही ज़रूरी बात करनी है। आपका बेटा का फ़ोन आया है हीरालाल जी, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज़ पिक अप द कॉल हीरालाल जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, प्लीज़ पिक